हेलो गाइस, मेरे पास आज हंटर 350 रॉयल एनफील्ड और आज हम करने वाले हैं इसका एग्जॉस्ट टेस्ट। स्टार्ट करते हैं। और ये स्टॉक है, स्टॉक में बहुत डिसेंट आवाज है, बहुत डिसेंट सी आवाज है। स्टॉक एग्जॉस्ट है। आवाज तो अच्छी है, बस थोड़ा सा ट्यूनिंग की जरूरत है। बट सबसे मस्त चीज तो इसकी ये लगती है जब ये ऑन होती है। ये देखो, उसकी सुई उठती है और वापस नीचे आती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।